A very good afternoon to all of you, my dear colleagues of class 12B. Now I should tell you that your result is very soon, it is going to be published. But it is another part, let it come. We pray to Almighty that the result will be very good and maximum, or in my words, all of my students of class 11B would be promoted to class 12B. It is my kind prayer to God. But as you all know that in my previous video, which we have already discussed the syllabus in a very, very simple way, in a very, what should I say, minute way. Actually, in these small videos, I cannot tell you everything in very detail, okay? I can only guide you that in this chapter, this thing will be taught, in this chapter, that thing will be taught, okay? But when we will meet in the class, then everything will be in detail. So, in a very summarized way, in a very summarized view, I have discussed all the syllabus with you people in my previous videos. Today, I would like to start your first chapter, that is called Brick, Beads and Bones. The name of that chapter is Brick, Beads and Bones. In another way, we can say that this chapter is totally is going to be dealt with the Indus Valley Civilization. Indus Valley Civilization, that is also called Harappan or Mohenjo-Daro Civilization. A very interesting chapter, a very interesting, the total full of stories. Now, if I want to start this chapter, then the first thing I would like to tell you the background of this chapter. You must not be knowing, but it was the year of 1854 and onwards when in India railway system was developed by Britishers. भारत में आजादी के बहुत सालों पहले जब रेलवे को डेवलप किया जा रहा था, तो उस समय भारत और पाकिस्तान का विभाजन नहीं हुआ था. At that time, India and Pakistan were not divided into two parts. Okay, so what happened? General Cunningham, he was an archaeologist of at that time. You'll read in the next chapter the name about him. He was in the need of some bricks, you know, bricks. And this is a story of Pakistan. You know a place, there is a place named Harappa, that is also called Harappa. Okay, in that place the railway line was to be developed, was to be constructed. But they were needing, General Cunningham and other English officers were needing some bricks. And at that time, they did not have any brick with themselves. Then they tried to contact a local village. The name of that village was Harappa. And they tried to contact from that village. There they got the news that just by some way, after some step or after some distance, they had a mound, you know, mound as kind of a huge heap of soil, that is called mound. So they went over there, they started digging that place, they found some bricks also. But as the digging went on in the year 1854 to 1856, they found that those bricks were very special. देखिए, किसी भी सभ्यता की जो खोज होती है वो इतना उसकी शुरुआत कहीं ना कहीं अचानक तरीके से ही होती है. अंग्रेजों को आवश्यकता थी कि वो रेलवे लाइंस बिछाएं, रेलवे लाइन के लिए ईंटों की जरूरत पड़ी उनको. तो हड़प्पा के पास जब वो बिछा रहे थे रेलवे लाइन, तो उनको पता चला कि हड़प्पा गांव के बगल में एक छोटा सा ढेर है, वहां से उन्होंने खुदाई स्टार्ट कराई. और धीरे धीरे जब ईंटे खोदने लगे, तो जब गहराई में खुदाई हुई, तो उनको पता चला कि ये ईंटे कुछ दूसरे प्रकार की ईंटे हैं, ये ईंटे सामान्य ईंटे नहीं हैं,
These bricks are not very simple type of bricks. These are some special bricks that are found. Okay, but at that time, as Britishers were not totally devoted in the development of Indian architecture, Indian culture, so they neglected that thing. They finished that work and went away from there by saying so that no, there is nothing like new, and this is a very simple place, and there is nothing very innovative, very new, and such a kind of bricks that are different in nature are genuine. These are not very special type of bricks. Means Britishers जो थे वो मतलब उस चीज को neglect करके वहां से चले गए. क्यों? चूंकि वो नहीं चाहते थे कि भारत को ये श्रेय मिले, इंडिया के लोगों को ये जानने का मौका मिले कि इंडिया में इतनी ancient civilization है, इस इंडिया में कोई बड़ी पुरानी सभ्यता है, ठीक है ना. लेकिन लोगों के मन में कहीं ना कहीं बात घर कर गई. वहां पर समय समय से खुदाई होती रही, कुछ कभी कोई चीज मिलती रही, उस जगह से कभी कोई चीज मिलती रही. धीरे धीरे सब चलता रहा. बट इन द ईयर 1920 and 21, सर जॉन मार्शल वॉज द ASI ऑफ इंडिया. अब नाउ यहां से रियल स्टोरी स्टार्ट होती है. वो तो एक बैकग्राउंड था कि पहली बार लक्षण कहाँ मिले, पहली बार हमें कैसे पता चलता है कि हमारे देश की सभ्यता, हमारे देश में एक बहुत पुरानी सभ्यता थी, ठीक है. लेकिन 1921 में, इन द ईयर 1921, सर जॉन मार्शल वॉज ASI, आर्कोलॉजिकल सर्वेयर ऑफ इंडिया. ऐसा ही एक पोस्ट होता है, जैसे इंडिया भर में सर्वे होता है, पुरानी चीजें कहाँ हैं, कैसे हैं, तो इन सर्वे को कंडक्ट कराने के लिए एक हेड होता है, उसको आर्कोलॉजिकल सर्वेयर ऑफ इंडिया कहते हैं. और ये इंडिया में 1904 में ASI डिपार्टमेंट इस्टेब्लिश हुआ, सर्वे ऑफ इंडिया डिपार्टमेंट इस्टेब्लिश हुआ. तब से इसमें कोई ना कोई ASI बना करता था, और सबसे पहले अलेक्जेंडर कनिंघम इसके ASI हुए, और फिर इसके बाद में मार्टिमर व्हीलर हुए, फिर बाद में 1921 में सर जॉन मार्शल इसके ASI थे, आर्कोलॉजिकल सर्वेयर ऑफ इंडिया थे 1921 में. उस समय उनके बाद उनके उनको पुनः जानकारी मिली कि पाकिस्तान के पेशावर, पाकिस्तान के मॉन्टगोमरी और पाकिस्तान के लरकाना और सिंध जिलों में कुछ ऐसी चीजें मिल रही हैं बार बार छोटी छोटी खुदाई के दौरान, जो कहीं ना कहीं ये पॉइंट आउट करती हैं कि यहाँ पर कोई एक बड़ी सभ्यता है. इमिडिएटली सर जॉन मार्शल सेंट अ फेमस आर्कियोलॉजिस्ट हु वाज वर्किंग अंडर हिम. His name was Dayaram Sahni. So he sent Dayaram Sahni, just go and watch that what the process is going on, what kind of new things are being getted over there. So under the leader, ये बात याद रखिएगा, under the headship of Sir John Marshall, Dayaram Sahni went to Pakistan from India. I mean, at that time it was not Pakistan, it was a part of India. So Dayaram Sahni went to that particular place, near Harappa, and he started excavating Harappa, a great site named Harappa. तो हड़प्पा की खुदाई कराना स्टार्ट कर दिया किसने? दयाराम साहनी ने. कब? 1921 में. किसके अंडर में? सर जॉन मार्शल के अंडर में, ठीक है. और ये हड़प्पा जो है, हड़प्पा इज अ प्लेस, राइट नाउ इट इज इन पाकिस्तान. पाकिस्तान में एक जिला है, पाकिस्तान में जो पूर्वी पंजाब प्रांत है, आपको पता है ना, पश्चिमी पंजाब और पूर्वी पंजाब, या पूर्वी पंजाब और पश्चिमी पंजाब, सॉरी. तो जो पूर्वी पंजाब है वो इंडिया में है. आज का जो इंडिया का पंजाब पार्ट है वो विभाजन के पहले पूरा पंजाब था. और जैसे बंगाल में ले लीजिए, तो आज पूर्वी बंगाल और पश्चिमी बंगाल, ये तो अब नहीं है. पहले जब इंडिया का, जब बांग्लादेश नहीं बना था, या इंडिया का विभाजन जब नहीं हुआ था 1947 के पहले, तब ये पूरा बंगाल था. आजादी के समय व्हाट हैपेंड, ईस्ट बंगाल बिकेम अ प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान एंड वेस्ट बंगाल बिकेम अ प्रोविंस ऑफ इंडिया. बट एट द टाइम ऑफ इंडिपेंडेंस दिस बंगाल पंजाब वर सच अ प्रोविंसेस दैट वर डिवाइडेड. इन द सेम वे ईस्ट पंजाब बिकेम द पार्ट ऑफ इंडिया एंड वेस्ट पंजाब बिकेम द पार्ट ऑफ पाकिस्तान. सो राइट नाउ इन द वेस्ट पंजाब स्टेट देयर इज अ फेमस डिस्ट्रिक्ट नेम मॉन्टगोमरी. ओके, इट इज सिचुएटेड ऑन द बैंक ऑफ रिवर इंडस. इट इज सिचुएटेड ऑन द बैंक ऑफ
sorry, Bank of River Ravi, not Indus. Ravi, Ravi. Okay, Ravi, R-A-V-I. So, Harappa is a place in the Montgomery district of Pakistan. It is an archaeological place. Okay, and that is situated on the bank of River Ravi. And Sir Dayaram Sahni was the first person who started the excavation of Indus Valley civilization over here. Okay, na? Harappa was the first place that was digged out. That was digged out. So this is a very important place. This is the first place from where we get an information that Indus civilization was started from Harappa. So with the effort of Dayaram Sahni, the whole world was able to know that Indian civilization is very ancient civilization. As from Harappa, we have got very ancient metal, very ancient archaeological elements, very ancient architectural elements also, social condition, economic condition, everything was got from Harappan side. Then in the very next year, in the year 1922, एक और विद्वान जो सर दयाराम साहनी के अंडर में काम कर रहे थे, his name was राखाल दास बनर्जी, and he was given the responsibility to excavate मोहनजोदाड़ो. ओके, बहुत समय पहले एक मूवी भी आई थी, आपको याद है, ऋतिक रोशन की, मोहनजोदाड़ो करके, ठीक है ना. वो इसी इसी सिविलाइजेशन पर ही बेस्ड है कि कैसे मोहनजोदाड़ो के लोगों को रहन सहन था, कैसे क्या था. बहुत समय पहले आई थी, यू मे गो एंड वॉज द टेलर ऑल्सो. तो मोहनजोदाड़ो की भी खोज हुई, और मोहनजोदाड़ो की खोज करने के पीछे जो मुख्य हाथ था वो थे राखालदास बनर्जी. जैसे दयाराम साहनी ने हड़प्पा नामक जगह की खुदाई कराई, एक्सवेजन कराया, उसी तरह मोहनजोदाड़ो का एक्सवेजन जिसने कराया, द नेम ऑफ दैट पर्सन वॉज राखालदास बनर्जी. मोहनजोदाड़ो इज ऑल्सो वेरी फेमस दैट इज प्लेस दैट इज सिचुएटेड इन पाकिस्तान, एंड इट इज इन द लरकाना डिस्ट्रिक्ट ऑफ पाकिस्तान. सिंध प्रांत में, पाकिस्तान के सिंध प्रांत में एक लरकाना जिला है. लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर, ऑन द बैंक ऑफ रिवर इंडस, एक बहुत फेमस जिला, फेमस जगह है, आर्कोलॉजिकल और हिस्टोरिकल रूप से बहुत इंपॉर्टेंट है. उस गांव को कहते हैं मोहनजोदाड़ो. ओके, मोहनजोदाड़ो, मोहनजोदाड़ो इज अ वर्ड. अब इस गांव का नाम मोहनजोदाड़ो कैसे पड़ा, द स्टोरी बिहाइंड इट, दैट इट इज अ आई मीन सिंधी वर्ड, यू नो, सिंधी एक लैंग्वेज भी है. तो एक सिंधी भाषा का शब्द है मोहनजोदाड़ो. द मीनिंग ऑफ दैट वर्ड इज द माउंट ऑफ डेड पर्सन. मोहनजोदाड़ो का वर्बल मीनिंग क्या होता है बेटा, माउंट ऑफ डेड पर्सन, मतलब मरे हुए व्यक्तियों का टीला, मरे हुए लोगों का टीला. तो इसको कहा गया है मोहनजोदाड़ो, और इस जगह की खोज किसने की थी, राखाल दास बनर्जी ने, आरडी बनर्जी ने. कहाँ है, सिंध में, सिंध प्रांत के किस जिले में, लरकाना जिले में. सिंध प्रांत कहाँ है, पाकिस्तान में है. किस नदी के किनारे है, सिंधु नदी के किनारे है. किसने खोजा, राखालदास बनर्जी ने खोजा. किसके अंडरशिप में खोजा, इसको खोजा गया सर जॉन मार्शल के अंडरशिप में. किस साल खोजा गया, 1922 में खोजा गया, ठीक है ना. तो जब हड़प्पा, व्हेन फ्रॉम द साइट्स लाइक हड़प्पा एंड मोहनजोदाड़ो, वेरियस काइंड ऑफ एंशियंट मेटल मटेरियल आर्किटेक्चरल वैल्यूज एंड सोशियो इकोनॉमिक आर्टिकल्स वर फाउंड, देन इट वॉज 100% कन्फर्म दैट देयर इज लाइंग अ ग्रेट द ग्रेटेस्ट सिविलाइजेशन. Okay, that is lying over there. So this was confirmed that civilization had taken place over there earlier for a time. So it became a question of very interest among the all the people of India and British Empire also, that how can they guess this thing, how can they know this thing, that what are the boundaries of Indus Valley civilization. वेरियस आर साइट्स ओवर हियर, जहां जहां से उस तरह की चीजें मिली वो पूरी जगहों को बेटा इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंतर्गत माना जाता है, ठीक है ना. बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, अगर आप थोड़ा सा इंटरेस्ट लगा करके इसको पढ़ेंगे तो ये बहुत कुछ आपको दे करके जाएगा, और पहला चैप्टर होने के नाते ये आपके आगे की पढ़ाई के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है. तो मैं आपको बता रहा था कि किस तरह से इंडस वैली सिविलाइजेशन की खोज हुई, और कैसे धीरे धीरे लोगों
वो इस सभ्यता के प्रति जानकारी पाने के लिए उनके मन में उत्साह बढ़ा, उनके मन में जानकारी लेने की इच्छा बढ़ी। देन वी ऑल्सो नो, वी कम टू नो अबाउट द जो अभी तक का रिसर्च हुआ है, ऑन द बेसिस ऑफ रिसर्च दैट इज कंडक्टेड अप टू नाउ, वी कम टू नो दैट व्हाट आर द बाउंड्रीज ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन। सो इफ यू ट्राई टू थिंक अबाउट दैट, देन वी कम टू नो दैट इंडस वैली सिविलाइजेशन बाउंड्री आर वेरी लार्ज, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट इन ऑल द डायरेक्शंस बाउंड्री आर वेरी लार्ज। इन नॉर्थ इंडस वैली सिविलाइजेशन वॉज फाउंड फ्रॉम अ प्लेस, आई मीन द मोस्ट मोस्ट नॉर्दर्न पॉइंट ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन इज अ प्लेस नेम्ड मांडा, अ प्लेस नेम्ड मांडा। मांडा एक जगह है जम्मू कश्मीर राज्य में इंडिया के, जो हड़प इंडस वैली सिविलाइजेशन का नॉर्दर्न पॉइंट है। इंडस वैली सिविलाइजेशन का नॉर्दर्न पॉइंट क्या है बेटा? हड़प सॉरी मांडा। मांडा मांडा जो है वो चेनब नदी के तट पर है। देखिए पांच नदियां हैं ना, सिंधु रावी चेनब ब्यास सतलज झेलम, ये सिंधु नदी तंत्र है ना, इंडस रिवराइन सिस्टम के अंतर्गत ये सब नदियां आती हैं। तो इसी में से एक जम्मू कश्मीर से बहने वाली नदी है चेनब। चेनब चेनब में चेनब के किनारे एक स्थल है, उसका नाम है मांडा। तो मांडा जो है वो इंडस वैली सिविलाइजेशन का ईस्टर्न सॉरी नॉर्दर्न पॉइंट है, नॉर्दर्न पॉइंट। ठीक है, मांडा कहाँ है? जम्मू कश्मीर में, किस नदी के किनारे? चेनब नदी के किनारे। उसको चिनाब भी बोलते हैं उस रिवर को। देन वी कम टू द ईस्टर्न मोस्ट ईस्टर्न पॉइंट ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन। देन वी व्हाट वी विल सी दैट ऑन द वेरी ईस्टर्न पॉइंट वी विल फाइंड दैट आलमगीरपुर, आलमगीरपुर इन मेरठ ऑन द बैंक ऑफ रिवर गंगा। गंगा नदी के तट पर बेटा आलमगीरपुर है जो मेरठ में है, उत्तर प्रदेश में। ओके, उत्तर प्रदेश में मेरठ नदी के किनारे आलमगीरपुर है। ठीक है, गंगा नदी के तट पर मेरठ जिले में उत्तर प्रदेश के एक जगह है, एक आर्कियोलॉजिकल साइट है। द नेम ऑफ दैट प्लेस इज आलमगीरपुर एंड दिस इज द ईस्टर्न मोस्ट ईस्टर्न पॉइंट ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन। इन द सेम वे इफ यू टॉक अबाउट द मोस्ट वेस्टर्न पॉइंट ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन, देन वी कम टू नो दैट वेरी फेमस प्लेस इन महाराष्ट्र नेम्ड दाइमाबाद, अ वेरी सॉरी सॉरी ईस्ट वेस्टर्न, देन अ वेरी फेमस प्लेस इन अफगानिस्तान नेम्ड सुतका गंडेर, अ वेरी फेमस प्लेस नेम्ड इन अफगानिस्तान नेम्ड सुतका गंडेर दैट इज सिचुएटेड ऑन द बैंक ऑफ रिवर डास्क, रिवर दास्क। ओके, इट इज द मोस्ट वेस्टर्न पॉइंट ऑफ आई मीन इट इज द वेस्टर्न मोस्ट वेस्टर्न पॉइंट ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन। मोस्ट अगेन आई रिपीट, मोस्ट नॉर्दर्न मांडा, वेर इज मांडा? इन जम्मू कश्मीर। ओके, ऑन द बैंक ऑफ विच रिवर? चेनाब रिवर। ओके, मांडा इज अवेलेबल। देन द मोस्ट ईस्टर्न पॉइंट व्हाट इज दैट वन? दैट वन इज आलमगीरपुर, वेर इट इज? इन द मेरठ डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तर प्रदेश। ऑन द बैंक ऑफ विच रिवर? गंगा रिवर। देन वी कम टू वेस्टर्न पॉइंट वेयर इट इज लोकेटेड? इट इज सुतका गंडेर। इन विच कंट्री? अफगानिस्तान। ऑन द बैंक ऑफ विच रिवर? दास्क रिवर। ओके, दीज आर थ्री पॉइंट्स, थ्री बाउंड्रीज ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन। देन वी कम टू द फोर्थ वन, व्हाट इज द फोर्थ वन? दैट इज दाइमाबाद, वेयर इज दाइमाबाद? इन महाराष्ट्र। ओके, ऑन द बैंक ऑफ विच रिवर? ऑन द बैंक ऑफ गोदावरी रिवर। इन महाराष्ट्र स्टेट देयर इज अ फेमस प्लेस नेम दाइमाबाद, दैट इज ऑन द बैंक ऑफ गोदावरी रिवर। इट इज द मोस्ट साउदर्न पॉइंट ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन। सो दीज आर द बाउंड्रीज ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन। ठीक है ना, व्हाट आर द वेरियस नेम्स ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन? नंबर वन इंडस वैली सिविलाइजेशन, नंबर टू इंडस सिविलाइजेशन, नंबर थ्री हड़प्पा सिविलाइजेशन एंड नंबर फोर मोहनजोदाड़ो सिविलाइजेशन। ओके, दीज आर सम फेमस नेम ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन। नंबर वन इंडस सिविलाइजेशन, नंबर टू इंडस वैली सिविलाइजेशन, नंबर थ्री हड़प्पन सिविलाइजेशन, नंबर फोर मोहनजोदाड़ो सिविलाइजेशन। नाउ वी शुड नो व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ ऑल दीज नेम्स व्हेन वी टॉक अबाउट इंडस। सबसे पहले जो सिंधु नदी की खोज हुई, ओ सॉरी जो सिंधु सभ्यता की खोज हुई, वो ज्यादातर जो स्थल मिले, जैसे पहला स्थल मिला हड़प्पा, हड़प्पा मिला तो हड़प्पा मिला किसके किनारे? रावी नदी के किनारे। लेकिन उसको छोड़ करके जो स्टार्टिंग के जितने सारे प्लेसेस मिले खुदाई के दौरान, वो सब बेटा इंडस रिवर के किनारे थे, इसलिए इसको हमने इंडस सिविलाइजेशन कहा। बाद में पता चला कि इंडस रिवर के किनारे ही नहीं, इंडस रिवर की जो रिवराइंस हैं, जो सहायक नदियां हैं, जो ट्रिब्यूटरीज हैं,
उनके किनारे भी इंडस वैली सिविलाइजेशन के बहुत सारी साइट्स स्थित हैं, इसलिए फिर इसको दूसरा नाम दिया गया बेटा इंडस वैली सिविलाइजेशन, ठीक है ना। तीसरा नाम दिया गया हड़प्पन सिविलाइजेशन। हड़प्पन सिविलाइजेशन क्यों? क्योंकि हड़प्पा पहला प्लेस था जिसको सबसे पहले एक्सक्वेट किया गया था दयाराम साहनी के द्वारा, ठीक है ना। हड़प्पा सिंधु सभ्यता के अंतर्गत खोजा जाने वाला पहला प्लेस था। हड़प्पा वॉज द फर्स्ट साइट दैट वॉज सर्च अंडर द बाउंड्रीज इन द बाउंड्रीज ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन, सो दैट इज वाई वी हैव कॉल्ड इट इन द फॉर्म ऑफ हड़प्पन सिविलाइजेशन। एंड फाइनली फोर्थ नेम क्या है? मोहनजोदाड़ो सिविलाइजेशन। क्यों? क्योंकि मोहनजोदाड़ो एक ऐसा प्लेस है इंडस वैली सिविलाइजेशन का जहां से सबसे ज्यादा चीजें जिससे हमको इंडस वैली सिविलाइजेशन की जानकारी मिलती है वहीं से मिली है, इसलिए हम इसको मोहनजोदाड़ो सिविलाइजेशन के नाम से भी जानते हैं। लेकिन अगर ये प्रश्न आए कभी कि विच इज द मोस्ट अप्रोप्रिएट नेम अमंग ऑल द फोर नेम्स ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन, देन द आंसर विल बी हड़प्पा। ओके, अगर ये प्रश्न आ जाए कि इन चार नामों में से सबसे सही नाम क्या है, सबसे अप्रोप्रिएट नाम क्या है, तो आंसर होगा हड़प्पन सिविलाइजेशन। क्यों? क्योंकि हड़प्पा सिविलाइजेशन जो है वो जब मतलब वो सबसे निर्विवाद है, वो सबसे, देखिए अगर आप कहेंगे कि इंडस वैली सिविलाइजेशन है तो इंडस वैली के अलावा भी और जगहों से इंडस वैली जगह साक्ष्य मिले, फिर अगर हम कहें कि नहीं इंडस वैली मतलब इंडस वैली जो रिवराइन सिस्टम है, जो सिंधु नदी घाटी है पूरा तंत्र है उसमें है, तो वो भी गलत है। क्यों? क्योंकि उसके अलावा इंडिया के तमाम सारी नदियों के किनारे, यमुना नदी के किनारे, हिंडन नदी के किनारे, गंगा नदी के किनारे, ठीक है ना, और भी अन्य तमाम साउथ में गोदावरी नदी के किनारे बहुत सारी साइट्स मिली हैं, तो हम इसको सिर्फ इंडस वैली या इंडस रिवर से जोड़ करके नहीं देख सकते, ठीक है ना। मोहनजोदाड़ो क्यों नहीं कहे? क्योंकि उससे पहले भी एक शहर खोजा गया था, दैट वॉज हड़प्पन सिटी। तो सबसे पहले सभ्यता की जानकारी हड़प्पा नामक जगह से मिलने के कारण हड़प्पा सभ्यता ही इसका सबसे अच्छा नाम है। हड़प्पन इंडस सिविलाइजेशन इज द मोस्ट अप्रोप्रिएट नेम ऑफ दिस सिविलाइजेशन। इंडस वैली सिविलाइजेशन को भारत की सबसे पुरानी सिविलाइजेशन होने का गौरव प्राप्त है। इंडियन इंडस वैली सिविलाइजेशन हैज अ ग्रेट क्रेडिट ऑफ बीइंग द मोस्ट एंशियंट सिविलाइजेशन ऑफ इंडिया, ठीक है। अब इसके आगे यदि हम थोड़ा सा चर्चा करें तो हमें ये पता चलता है कि इस इंडस वैली सिविलाइजेशन की बहुत सारी ऐसी कैरेक्टरिस्टिक्स थी जो अदर सिविलाइजेशन कंटेम्परेरी अदर सिविलाइजेशन की से अलग हैं। अच्छा, एक चीज मैं आपको याद दिला दूं कि अगर हम थोड़ा सा इस इंडस वैली सिविलाइजेशन की टाइम पीरियड पर जाएं, व्हेन वी टॉक अबाउट द टाइम पीरियड ऑफ दिस इंडस वैली सिविलाइजेशन, देन वी कम टू नो कि 2350 BC, ऑल्दो बहुत सारे स्कॉलर्स ने अलग अलग टाइम पीरियड गिनाया है, ठीक है ना, 3200 BC से, 3200 BC से लेकर के और 1800 BC तक लोगों ने अलग अलग टाइम पीरियड गिनाए हैं इसके सिविलाइजेशन के स्टार्ट होने के। लेकिन ऑन द बेसिस ऑफ कार्बन 14 मेथड, याद आया चैप्टर नंबर 1 क्लास 11, कार्बन 14 मेथड क्या होता है?